রাশিয়া থেকে সার ও গম আনতে বাধা নেই বাংলাদেশের। ফেব্রুয়ারি মাসের শেষ দিকে ইউক্রেনে হামলা চালায় রাশিয়া। চলমান যুদ্ধ পরিস্থিতিতে দেশ দুটি থেকে বাংলাদেশে গম ও সার আমদানির পথ বন্ধ হয়ে যায়। তবে রাশিয়ায় উৎপাদিত কৃষি ও চিকিৎসা পণ্য আমদানিতে কোনো নিষেধাজ্ঞা দেয়া হয়নি বলে সম্প্রতি জানিয়েছে যুক্তরাষ্ট্রের ট্রেজারি বিভাগ। আসসালামু আলাইকুম গাইজ, ওয়েলকাম ব্যাক আগেইন টু আওয়ার চ্যানেল পাকিস্তানি বাংলা রিয়াকশন। আপনারা কেমন আছেন? আমি ভালো আছি আলহামদুলিল্লাহ। মেরা নাম দোস্তো হাসান নাসির হ্যায় ওর মে পাকিস্তান সে বিলং করতা হুম অবভিয়াসলি, ওর পাকিস্তানি রিয়াকশন আপ দেখ রে। তো আজ কি যে ভিডিও হোনে ওয়ালি হ্যায় দোস্তো ও ইয়ে হোনে ওয়ালি হ্যায় ভ্লাদিমির পুতিন জো কে ইন পুরি দুনিয়াকে স্ট্রংগেস্ট লিডার ওয়ান অফ স্ট্রংগেস্ট লিডার মানে যাতে। तो उन्होंने पुतिन साहब ने काफ़ी अरसे से आपने देखा होगा कि बांग्लादेश के साथ सैंक्शंस लगाई हुई थी, ट्रेडिंग इस कदर नहीं हो रही थी, बट आप देख रहे होंगे कि रूपपुर पावर प्लांट जो है न्यूक्लियर पावर प्लांट वो रशिया ही बांग्लादेश के साथ मिलकर बना रहे हो, काफ़ी प्रोजेक्ट्स स्टार्ट कर दिए हैं। अब जब से रशिया और यूक्रेन की 200 वार हुई है तब से रशिया के साथ कोई भी कंट्री जो मेजर कंट्री लाइक अमेरिका है और कंट्री ऑस्ट्रेलिया हो गया, जापान हो गया, जर्मनी हो गया, फ्रांस हो गया, इटली हो गया, ये ज़्यादा ट्रेड नहीं कर रहे रशिया के साथ, ना ऑयल की कर रहे हैं ना दूसरी चीज़ों की, फर्टिलाइज़र वगैरह। तो रशिया को भी चीज़ें चाहिए होती है भाई, अगर आप एक्सपोर्ट कर रहे हो किसी मुल्क में भेज रहे हो तो आपको आपके अवाम को भी इम्पोर्ट ऐसी चीज़ें चाहिए होती हैं, बिकॉज रशिया का वेदर भी काफ़ी कोल्ड होता है, समझ रहे हैं हम बात को। तो इसी तरह इसी नज़रिए से रशिया ने ऐलान किया है, पुतिन ने ऐलान किया है कि हम ट्रेडिंग करने के लिए तैयार हैं बांग्लादेश के साथ। उनकी मेजर ट्रेडिंग इस टाइम इंडिया के साथ हो रही है, बट वो चाहते हैं कि बांग्लादेश से भी काफ़ी चीज़ें जो है इंपोर्ट की जा सकती है, लाइक फार्मास्यूटिकल सेक्टर से दवाइयाँ वगैरह इम्पोर्ट की जा सकती हैं, मेडिसन्स वगैरह और भी चीज़ें वगैरह, टी वगैरह इम्पोर्ट की जा सकती है और काफ़ी चीज़ें हैं लाइक कपड़े पहनने के लिए वो जो टेक्सटाइल मिल से इंपोर्ट की जा सकती है। तो वीडियो को स्टार्ट करते हैं, फिर आखिर में मज़ीद डिस्कशन करेंगे, हमारे साथ बने रहिएगा आखिर तक। हमेशा काउंटिंग के साथ स्टार्ट करते हैं, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, 3, 2, 1 एंड स्टार्ट। রাশিয়া থেকে সার ও গম আনতে বাধা নেই বাংলাদেশের। ফেব্রুয়ারি মাসের শেষ দিকে ইউক্রেনে হামলা চালায় রাশিয়া। চলমান যুদ্ধ পরিস্থিতিতে দেশ দুটি থেকে বাংলাদেশে গম ও সার আমদানির পথ বন্ধ হয়ে যায়। তবে রাশিয়ায় উৎপাদিত কৃষি ও চিকিৎসা পণ্য আমদানিতে কোনো নিষেধাজ্ঞা দেয়া হয়নি বলে সম্প্রতি জানিয়েছে যুক্তরাষ্ট্রের ট্রেজারি বিভাগ। ঢাকায় মার্কিন যুক্তরাষ্ট্রের মাধ্যমে পাঠানো এক ফ্যাক্টশিটের মাধ্যমে এই তথ্য নিশ্চিত করা হয়। রাশিয়া ও ইউক্রেন থেকে মূলত গম আমদানি করে বাংলাদেশ। উল্লেখযোগ্য পরিমাণ সারও আমদানি হয় রাশিয়া থেকে। যুদ্ধের কারণে আন্তর্জাতিক বাজারে গমের দাম অনেকখানি বেড়ে যাওয়ায় উদ্বিগ্ন বাংলাদেশের সংশ্লিষ্টরা। তবে ট্রেজারি বিভাগের ঘোষণা বাস্তবায়ন হলে সেই উদ্বেগ দূর হবে বলে জানিয়েছেন তারা। খাদ্য মন্ত্রণালয়ের সূত্র বলছে, ইউক্রেন রাশিয়া থেকে পণ্য পরিবহনের যে পথ ব্যবহার হতো তা কৃষ্ণসাগর, সেই পথ দিয়ে কোনো পণ্য পরিবহন করা যাচ্ছিল না, ফলে আমদানি বাধাগ্রস্ত হচ্ছিল। দ্বিতীয়ত, ব্যাংকের মাধ্যমে লেনদেনও বাধাগ্রস্ত হচ্ছিল। এই দুইভাবে আমদানি বাধাগ্রস্ত হচ্ছিল। যুক্তরাষ্ট্রের ট্রেজারি বিভাগের ঘোষণাটি বাংলাদেশ সহ আমদানি নির্ভর সব দেশের জন্য সুবিধাজনক হবে। খাদ্যশস্যের বিশ্ববাজারে ইউক্রেন ও রাশিয়ার বড় অংশগ্রহণ থাকায় যুক্তরাষ্ট্রের নিষেধাজ্ঞা দুনিয়া জুড়ে সংকট তৈরি করেছে। রাশিয়ার উপর খাদ্যপণ্যের সরাসরি কোনো নিষেধাজ্ঞা না দিলেও কোনো ব্যাংকই রুশ ব্যাংকের সঙ্গে ঋণপত্র খুলছে না। রাশিয়ার ব্যাংকের সঙ্গে লেনদেনের মাধ্যমে কেউই অনিশ্চয়তার মধ্যে পড়তে চাইছে না, ফলে লেনদেন পদ্ধতি অনিশ্চিত হয়ে যাওয়ায় পণ্য আমদানি করা সম্ভব নয়। ইউক্রেনের প্রধান বন্দর রাশিয়ার দখলে থাকায় ইউরোপের বড় শস্যক্ষেত্রটি গোটা বিশ্বের কাছ থেকে অনেকটা বিচ্ছিন্ন হয়ে পড়ে। তবে বিকল্প বেশ কিছু দেশের উৎপাদন বৃদ্ধি ও সরবরাহ বেড়ে যাওয়ায় গমের বৈশ্বিক বাজার সাম্প্রতিক সময়ে 10% কমেছে, কিন্তু বাংলাদেশের ডলার মূল্যহার 15-17% বেড়ে যাওয়ায় দাম কমার প্রভাব পড়ছে কম। বাংলাদেশ পরিসংখ্যান ব্যুরোর তথ্য বলছে, 21-22 অর্থ বছরে আমদানি হয়েছে 40 লাখ টন গম, যদিও 20-21 অর্থ বছরে দেশে গম আমদানি হয়েছে 54.43 লাখ টন। গত অর্থ বছরে 69 লাখ টন সার ব্যবহার হয়েছে বাংলাদেশে। এর মধ্যে ইউরিয়া, টিএসপি, ডিএপি ও এমওপি এ চার ধরনের সার ব্যবহার হয় 57 লাখ টন। দেশে প্রয়োজনীয় সারের 80% বিদেশ থেকে আমদানি করতে হয়। এর মধ্যে এমওপি সারের বড় অংশই আসে রাশিয়া ও বেলারুশ থেকে।
सो गाइज, बहुत ज़बरदस्त वीडियो थी, आखिर तक आप लोगों ने इन्जॉय किया हुआ, इन्फॉर्मेशन मिली होगी, बहुत अच्छी न्यूज़ है। बिकॉज रशिया एक छोटा मोटा कंट्री नहीं है, बहुत बड़ा कंट्री है, तो वो चाहते हैं कि यार बांग्लादेश के साथ ट्रेड की जाए, वो चाहते हैं, बिकॉज बांग्लादेश जो है वो भी काफ़ी चीज़ों में बहुत बड़ा एक्सपोर्टर है। रशिया जो है उसके पास भी काफ़ी ऐसी चीज़ें हैं जिसका वो एक्सपोर्टर है। ऑयल जो है वो बहुत बड़ा एक्सपोर्टर है रशिया, वीट के सबसे बड़े एक्सपोर्टर हैं बांग्लादेश, सॉरी यूक्रेन, फर्टिलाइज़र के सबसे बड़े एक्सपोर्टर हैं यूक्रेन और रशिया। तो ऐसे में अगर आप देखते हैं तो बांग्लादेश जो है वो चाहता है कि यार हमें भी वीट मिले, बिकॉज वीट जो है वो काफ़ी इस टाइम रेयर हुई हुई है, पाकिस्तान को भी ज़रूरत है। और आप देख सकते हैं कि इंडिया बहुत बड़ा एक्सपोर्टर है वीट का, वो भी पूरी दुनिया में बैन कर दिया कि वो एक्सपोर्ट नहीं करेगा वीट। तो ऐसे में बांग्लादेश ने भी हेल्प मांगी थी, बट बांग्लादेश को भी नहीं उन्होंने वीट दी। तो ऐसे में वो रशिया से डिमांड करें, रशिया भी दे देगा, और आपस में अगर ताल्लुकात बढ़ते हैं दोस्तों तो बहुत ही ज़्यादा फ़ायदा है, बिकॉज बांग्लादेश उनसे मिलिट्री वेपन्स भी ले सकते हैं, फर्टिलाइज़र ले सकते हैं, खादें जो कि ज़रूरी होती हैं क्रॉप्स को, फील्ड्स के लिए। उसके अलावा वो ऑयल भी ले सकते हैं जो कि बहुत सस्ते दामों में इस टाइम रशिया पूरी दुनिया को एक्सपोर्ट कर रहा है बिकॉज ऑफ वॉर यूक्रेन के साथ, और मेजर कंट्रीज उनसे नहीं इंपोर्ट कर रहे, तो वो साफ सी बात है कि वो सस्ता ही बेच देगा। तो काफ़ी ज़बरदस्त वीडियो थी, आपको कैसी लगी कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। ऐसे ही वीडियोज़ अगर आपको चाहिए तो एंड तक देखा करें, बिकॉज आपको भी इन्फॉर्मेशन मिलेगी, आपको भी पता चलेगा कि आपके कंट्री में क्या हो रहा है। अपना रखिएगा बहुत ज़्यादा ख्याल, नेक्स्ट वीडियो में दोबारा से मुलाकात होगी। मुझे हसन आसद को दें इजाज़त, टेक केयर, अल्लाह हाफिज़।